हेलो दोस्तों, नमस्कार। इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस के बारे में, जो कि अहमदाबाद जंक्शन से चेन्नई सेंट्रल तमिलनाडु के बीच में चलती है। अगर आपने कभी भी नवजीवन एक्सप्रेस में ट्रैवल किया है तो कमेंट करके जरूर बताएं और अपना ट्रेन एक्सपीरियंस भी मेंशन जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस के बारे में। इसका ट्रेन नंबर है 12655। ये जो ट्रेन है नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है अहमदाबाद जंक्शन गुजरात से MGR चेन्नई सेंट्रल तमिलनाडु के बीच में रोजाना चलती है, डेली ट्रेन है। इस ट्रेन का नंबर है 12655 और ये 32 घंटे 10 मिनट में अहमदाबाद जंक्शन से चेन्नई सेंट्रल की दूरी जो है कवर करती है और इसके तकरीबन 43 स्टेशन हैं। 1892 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है और इसकी एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है 60 किलोमीटर पर आवर। यानी कि ये सुपर फास्ट टाइप की ट्रेन है। इसे साउदर्न रेलवे जोन जो है ऑपरेट करता है और इसमें LHB कोचेज जो है लगाए गए हैं, जो कि सेफ्टी और स्पीड के लिहाज से बहुत ही बढ़िया कोचेज माने जाते हैं। अगर इसके नवजीवन एक्सप्रेस के स्टेशंस के बारे में बात करें तो इसके तकरीबन 43 स्टेशंस हैं। 1892 किलोमीटर की डिस्टेंस जो है कवर करती है। और अगर इसके कोचेस के बारे में बात करें तो इसमें फर्स्ट AC, सेकंड AC, थर्ड AC, स्लीपर क्लास और जनरल क्लास के डिब्बे हैं। इसके अलावा नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस में पेंट्री कार भी शामिल है, जहां से आपको ट्रेन के अंदर ही फूड फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अहमदाबाद से चेन्नई सेंट्रल तक चलने वाली नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस के टिकट किराए के बारे में। मैं जो अभी आपको टिकट किराया बताऊंगा वो अहमदाबाद से चेन्नई सेंट्रल तक का होगा। बाकी आप अपडेटेड और सही किराया जो है रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर पर जाके कंफर्म कर लें। नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस में जो है फर्स्ट AC का कोच है। फर्स्ट AC का जो अहमदाबाद से चेन्नई सेंट्रल तक का जो टोटल किराया है वो अभी आपकी स्क्रीन के सामने है, जो कि है 4395 रुपये, जिसमें 4050 रुपये तो बेस फेयर है, 60 रुपये रिजर्वेशन चार्ज है, 75 रुपये सुपरफास्ट चार्ज है और 210 रुपये के करीब जो है वो GST चार्ज है। इसके अलावा सेकंड AC के कोच भी हैं। सेकंड AC का जो नवजीवन एक्सप्रेस का जो टिकट किराया है वो है तकरीबन 2585 रुपये, जिसमें 2367 रुपये तो बेस फेयर है, 50 रुपये रिजर्वेशन चार्ज है, सुपरफास्ट चार्ज 45 रुपये है और 123 रुपये के करीब जो है GST चार्ज है। इसके अलावा नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस में थर्ड AC कोच भी है। दोस्तों, जो GST चार्ज होता है वो सिर्फ AC कोचेस में शामिल होता है, स्लीपर क्लास में नहीं जोड़ा जाता। तो नवजीवन एक्सप्रेस का जो टोटल किराया है वो है तकरीबन 1795 रुपये, जिसमें 1624 रुपये तो बेस फेयर है, रिजर्वेशन चार्ज 40 रुपये है, 45 रुपये सुपरफास्ट चार्ज है और 86 रुपये के करीब जो है वो GST चार्ज शामिल है। इसके अलावा नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस में जो है तकरीबन 9 जो है स्लीपर क्लास के टोटल किराया 690 रुपये है, जिसमें 640 रुपये तो बेस फेयर है, रिजर्वेशन चार्ज 20 रुपये है, 30 रुपये सुपरफास्ट चार्ज है और बाकी कोई अन्य चार्ज तो इसमें नहीं लगाया जाता। इसके अलावा इस ट्रेन में 4 से 5 जो है जनरल अनरिजर्व डिब्बे भी हैं, जिसका किराया जो है 430 रुपये के करीब है। ये जो मैंने अभी आपको किराया बताया ये कोचेस वाइज किराया बताया है अहमदाबाद जंक्शन से चेन्नई सेंट्रल तक का। बाकी आप अपडेटेड और सही किराया जो है रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर पर जाके जरूर कंफर्म कर लें, वहाँ से आपको सही किराया जो है पता लग जाएगा। इसके अलावा इस ट्रेन में पेंट्री कार यानी कि रसोई कक्ष की फैसिलिटी भी साथ में है, जहां से आपको ट्रेन के अंदर ही फूड फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। ये फूड फैसिलिटी के जो चार्जेस है आपकी टिकट में पहले से इंक्लूडेड नहीं होते, आपको एक्स्ट्रा फूड जो है ट्रेन के अंदर ही परचेज करना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अहमदाबाद से चेन्नई सेंट्रल तक रोजाना चलने वाली नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस के टाइम टेबल के बारे में और जान लेते हैं इसके कौन कौन से स्टेशन हैं। नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है डेली ट्रेन है, हफ्ते के 7 दिन चलती है। इस ट्रेन का नंबर है 12655, जो कि अहमदाबाद से चेन्नई सेंट्रल के बीच में चलती है। अहमदाबाद जंक्शन से ये ट्रेन जो है हर रोज़ सुबह 7:55 पे 6 या 7 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है और इसके तकरीबन 43 स्टेशन हैं चेन्नई सेंट्रल तमिलनाडु तक। और ये जो ट्रेन है 32 घंटे 10 मिनट पे अपनी जर्नी जो है कवर करती है और इसके तकरीबन 43 स्टेशन हैं। 1892 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है अपने दूसरे स्टेशन नादिया जंक्शन गुजरात में सुबह 8:40 के करीब पहुंचती है और 8:41 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है आनंद जंक्शन में पहुंचती है। आनंद जंक्शन गुजरात में ये सुबह के 9 बजे के करीब पहुंचती है और 9:01 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। आनंद जंक्शन का जो स्टेशन कोड है वो है ANND। यहाँ पर ये ट्रेन जो है संकल्प फास्ट पैसेंजर और सतरागाची पोरबंदर कवि गुरु सुपरफास्ट एक्सप्रेस के साथ जो है क्रॉस होती है। यहाँ पर 2 मिनट के लिए रुकती है। 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके इसका स्टॉप होता है। उसके बाद ये ट्रेन जो है वडोदरा जंक्शन में पहुंचती है। वडोदरा जंक्शन में ये सुबह 9:50 के करीब पहुंचती है और 9:54 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर
5 मिनट का स्टॉप है। 5 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और तकरीबन 100 किलोमीटर की यात्रा जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो अपने 5वें स्टेशन, जिसका स्टेशन कोड है AKV यानी कि अखिलेश्वर जंक्शन में, सुबह 10:50 पे पहुंचती है और 10:51 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 180 किलोमीटर की यात्रा जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है सूरत स्टेशन में पहुँचती है सुबह 11:45 पे और 11:55 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 228 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो सूरत के दूसरे स्टेशन, जिसे उधना जंक्शन भी कहते हैं, दोपहर के 12:02 पे पहुंचती है और 12:04 पे उधना जंक्शन से रवाना हो जाती है। उधना जंक्शन का जो स्टेशन कोड है वो है UDN। यहाँ पर तक की जो दूरी है ये 233 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। यहाँ पर ये 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है, 2 मिनट के लिए रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है व्यारा गुजरात में दोपहर के 12:44 पे पहुंचती है और 12:45 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 291 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है नंदूरबार में पहुंचती है दोपहर के 2:02 पे और 2:07 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 390 किलोमीटर की यात्रा जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। और यहाँ तक की जो टोटल जर्नी है ये 390 किलोमीटर की कवर कर चुकी होती है और भूसावल सूरत पैसेंजर के साथ जो है इसका जो है स्टेशन पे क्रॉस भी होता है। उसके बाद ये ट्रेन जो है महाराष्ट्र के दूसरे स्टेशन ढोंडीचा में पहुंचती है। ढोंडीचा में ट्रेन जो है दोपहर के 2:42 पे पहुंचती है और 2:44 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 425 किलोमीटर की यात्रा जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो अपने 11वें स्टेशन सिंधखेड़ा में पहुंचती है, जिसका स्टेशन कोड है SKN। सिंधखेड़ा स्टेशन में ये दोपहर के 3:06 पे पहुंचती है और 3:08 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 445 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। अमलनेर में ये ट्रेन जो है दोपहर के 3:44 पे पहुंचती है और 3:46 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 485 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो धरनगांव स्टेशन में पहुंचती है शाम के 4:13 पे और 4:15 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 511 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो जलगांव जंक्शन में पहुंचती है शाम के 4:50 पे और 4:55 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 540 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। और जलगांव जंक्शन का जो स्टेशन कोड है वो है JL। उसके बाद ये ट्रेन जो है नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो अपने 15वें स्टेशन भूसावल जंक्शन में पहुंचती है। भूसावल जंक्शन महाराष्ट्र में ट्रेन जो है शाम के 5:25 पे पहुंचती है और 5:30 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 566 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। इसका स्टेशन कोड है BSL। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने 16वें स्टेशन पे पहुंचती है जो कि है मलकापुर। मलकापुर में ये शाम के 6:18 पे पहुंचती है और 6:20 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 616 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। नंदूरा में ये ट्रेन जो है शाम के 6:46 पे पहुंचती है और 6:50 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। यहाँ पर ये मुंबई शालीमार मुंबई खुरला एक्सप्रेस का जो है नंदूरा स्टेशन पे इसका क्रॉस भी होता है। उसके बाद ये ट्रेन जो है शेगांव स्टेशन में पहुंचती है शाम के 7:08 पे और 7:10 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और तकरीबन 667 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने 19वें स्टेशन और महाराष्ट्र के अकोला जंक्शन में शाम के 7:40 पे पहुंचती है और 7:45 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो मुर्तिजापुर में पहुंचती है रात के 8:13 पे और 8:15 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। भंडेरा जंक्शन में ट्रेन जो है
रात के 9:05 पे पहुंचती है और 9:10 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 785 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा कवर कर चुकी होती है। दमन गांव में ये रात के 9:40 के करीब पहुंचती है और 9:41 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। पुलगांव जंक्शन में नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है रात के 9:55 पे पहुंचती है और 9:57 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। वर्धा जंक्शन में ट्रेन जो है रात के 10:25 पे पहुंचती है और 10:28 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 3 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो हिगन घाट स्टेशन में पहुंचती है रात के 11:07 पे और 11:09 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 914 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। वरोरा में ये ट्रेन जो है रात के 11:40 के करीब पहुंचती है और 11:41 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। चंद्रपुर महाराष्ट्र में ट्रेन जो है रात के 12:13 पे पहुंचती है और 12:15 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और अहमदाबाद से चंद्रपुर महाराष्ट्र की जो दूरी है 999 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है महाराष्ट्र के आखिरी स्टेशन बलहर शाह जंक्शन में रात के 1:10 पे पहुंचती है और 1:20 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1012 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। श्रीपुर कागज नगर में ट्रेन जो है रात के 2:04 पे पहुंचती है और 2:05 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1082 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। मंचरियाल में ट्रेन जो है रात के 3 बजे के करीब पहुंचती है और 3 बजे ही वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1140 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है तेलंगाना के वारंगल स्टेशन में पहुंचती है। वारंगल स्टेशन में ये सुबह 4:35 पे पहुंचती है और 4:40 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है यहाँ पर 5 मिनट के लिए रुकती है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके रुकती है और 1255 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है महबूबाबाद में पहुंचती है जिसका स्टेशन कोड है MABD और यहाँ पर ट्रेन जो है सुबह 5:22 पे पहुंचती है और 5:23 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 1315 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। और उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो अपने 33वें स्टेशन खम्मम स्टेशन में पहुंचती है सुबह 6:05 पे और 6:06 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1362 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो अपने 34वें स्टेशन और आंध्र प्रदेश के एक महत्वपूर्ण स्टेशन विजयवाड़ा जंक्शन में पहुंचती है सुबह 8:05 पे और 8:20 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 15 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1460 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने 35वें स्टेशन तेनाली जंक्शन आंध्र प्रदेश में सुबह 8:50 के करीब पहुंचती है और 8:50 पे ही वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1492 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है भापटला में पहुंचती है। भापटला में ये ट्रेन जो है भापटला में ये सुबह 9:14 पे पहुंचती है और 9:15 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1534 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो अपने 37वें स्टेशन चिराला में पहुंचती है सुबह 9:29 पे और 9:30 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1550 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। ऑन गोल स्टेशन में ये 10:04 पे पहुंचती है और 10:15 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1600 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है वो कावली स्टेशन में पहुंचती है सुबह 11 बजे के करीब और 11 बजे ही वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1665 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। नेल्लोर स्टेशन में ये ट्रेन जो है दोपहर के 12 बजे के करीब पहुंचती है और 12 बजे ही वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1715 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। गुडूर जंक्शन में ट्रेन जो है
दोपहर के 12:55 पे पहुंचती है और 1 बजे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1753 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद नवजीवन सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो है अपने सेकंड लास्ट स्टेशन आंध्र प्रदेश के आखिरी स्टेशन सुलूरुपेटा में पहुंचती है दोपहर के 1:48 पे और 1:50 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने 43वें और आखिरी स्टेशन चेन्नई सेंट्रल तमिलनाडु में शाम के 4:05 पे पहुंचती है और 10 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। यहाँ तक की जो टोटल जर्नी है 1891 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। दोस्तों इसी के साथ ये ट्रेन की वीडियो जो है समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है या अगर आप चाहते हैं कि ऐसी अन्य और वीडियोस बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें ताकि और ये इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुँचती रहे और मेरी बाकी अन्य वीडियोस को भी जरूर देखें और लाइक और शेयर जरूर करें ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आप नए हैं या अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से ये होगा कि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है मिलती रहेगी। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।